सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। दोस्तों, आप सभी ने माता वैष्णो देवी जी की आरती बहुत प्रकार से सुनी होगी। टीवी पर लाइव भी आती है श्रद्धा चैनल पर, और बहुत से लोगों ने वहाँ पर लाइव भवन में सुनी होगी, देखी होगी अपनी नेक्ड आँखों से गाइज। लेकिन मुझे ऐसा लगता है, जहाँ तक मेरा एक्सपीरियंस कहता है, कि बहुत ही कम लोग ऐसे रहे होंगे जिन्होंने भैरव बाबा की आरती सुनी होगी। तो क्या आज आप भैरव बाबा की आरती सुनना चाहेंगे? आज मैं आपके लिए लाया हूँ, प्रस्तुत है जो मैंने एक्सपीरियंस किया, A1 भैरव बाबा की आरती। देखते हैं। भास्वरं भवाब्धितारकं परं नीलकण्ठमीप्सितार्थदायकं त्रिलोचनं कालकालमम्बुजाक्षमक्षशूलमक्षरं काशिकापुरादिनाथ कालभैरव। दोस्तों, आपने ना माता वैष्णो देवी की आरती तो बहुत सुनी होगी, लेकिन यहाँ पे भैरव बाबा की आरती हो रही है।